नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी प्रॉब्लम की जिससे छोटे से लेकर बड़े तक सभी लोग परेशान हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं स्नोरिंग की, यानी खर्राटे की प्रॉब्लम की। इससे आप खुद भी परेशान होते हैं और आपके साथ सोने वाला इंसान भी परेशान होता है। रात को आवाज़ आती है जिससे आपको पूरी ब्रीथ भी नहीं आ पाती है। इसके लिए आपको बहुत ही सिंपल होम रेमेडी बताता हूँ। बादाम लोगन तेल को 2-2 बूंद सुबह शाम नाक में डालिए। इससे आपको ब्रीथ भी प्रॉपर आएगी और साथ ही साथ ये जो बादाम लोगन तेल है आपके मस्तिष्क पर भी अच्छा काम करेगा, जिससे नींद भी अच्छी आएगी।